बात करते हैं कैमरून एयर पार्क के बारे में, जहां हर घर के बाहर आपको बाइक और कार नहीं बल्कि हर घर की पार्किंग में एक हवाई जहाज पार्क मिलेगा। कैलिफोर्निया में स्थित इस शहर को कैमरून एयर पार्क के नाम से जानते हैं। यहाँ पे हर घर के बाहर हवाई जहाज है क्योंकि यहाँ सब रिटायर्ड पायलट रहते हैं। अगर इन लोगों को कहीं बाहर जाना होता है तो वो अपनी कार में नहीं, अपना खुद का एयरक्राफ्ट लेके जाते हैं। और यहाँ रोड भी एक रनवे जितना चौड़ा होता है। कैमरून पार्क साल 1963 में बना था। यहाँ कुल 124 घर है। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।